काला चीता। ये एक जानवर है जो जिस्मानी सिया रंगों वाला है पैंथर एक चिंगवार चीता है जो जीन के तगुर के नतीजे में काला हो गया है पैंथर में हमेशा सिया रंग नहीं होता है अक्सर अगर आप करीब से देखें तो उसकी खाल मुख्तलिफ तारीख रंगों के धब्बों से ढकी होती है जो बिलाखिर सिया रंग का एक नुमा तसर पैदा करता है उनका वजन 40-50 किलोग्राम से तजावुज कर सकता है जिसम का तना दीवार लंबा होता है इसका साइज दो मीटर तक पहुंच सकता है सर किसी हद तक बड़ा हुआ है ताज पर छोटे कान रखे हुए हैं, है गोल और दरमियाने साइज की होती है बहुत ताकतवर कानों के साथ मुकम्मल दंदान साजी जबड़े होते हैं तमाम जिसम आरोप बाल हैं और पूछ काफी लम्बी है बाज औकात खुद जानवर की लंबाई तक पहुंच जाती है वो जंगलाती इलाकों में मैदानी इलाकों और पहाड़ों में ही रहते हैं वो बुनियादी तौर पर रात के वक्त और बाज औकात वो दिन के वक्त शिकार करते हैं इसके सिया रन की वजह से पैंथर आसानी से जंगल में भीष बदल लेता है जानवरों का काला रंग जंगल में अपने आप को बहुत अच्छी तरह से छुपाने में मदद करता है और न सिर्फ जमीन पर बल्कि दरख्तों में भी हरकत करने की सलाह इस जानवर को दूसरे जानवरों और इंसानों के लिए अमली तौर पर पोशीदा बना देती पेंथर इस जमीन का एक इंतहाई खूनखार और खतरनाक जानवर है बहुत सारे मामला ऐसे भी हैं जब उन जानवरों ने अपने घरों में लोगों को मार डाला ज्यादातर रात के वक्त जब कोई शख्स सो रहा होता है जंगलात में भी अक्सर पेंथर किसी शख्स पर हमला कर देता है ख़ास तौर पर जब ये जानवर भूखा हो और तेज तरीन जानवर होने की वजह से बहुत कम लोग दौड़ने की रफ्तार में उसका मुकाबला कर सकते हैं इससे बचना तकरीबन नामुमकिन उनकी खतरनाक और जारहाना तबीयत की वजह से उन्हें तरबियत देना मुश्किल हो जाता है और इसी वजह से उनको सर्कस में देखना तकरीबन नामुमकिन है ये जानवर बहुत ही गैर मामूली है और अपनी असलियत को अपनी तरफ रागब करता है इसकी वजह से ही इंसान बार बार ब्लैक पेंथर का नाम इस्तेमाल करता रहा है मिसाल के तौर पर कार्टून मोगली का किरदार मरूफ बाघेरा ब्लैक पेंथर है। और दुनिया की बहुत सी तंजीमें अपने लोगो में उसका नाम और तस्वीर भी इस्तेमाल करती हैं। उन कंपनियों में से एक पुमा है जिसका लोगो ब्लैक पेंथर है खुराक पैंथर एक गोश्त खुश शिकारी है ये छोटे जानवरों और बड़े जानवरों दोनों का शिकार करता है जिसकी मकदार कई गुना बड़ी है मिसाल के तौर पर जेबरा हिरन भैंसे और उसी तरह के घरेलू जानवर जैसे गाय खोले और भीड़ वो बुनियादी तौर पर घात लगाकर शिकार करते हैं तेजी से छलांग लगा देते हैं और जल्दी से अपने अपने शिकार को पकड़ लेते हैं और उसको मार देते हैं उसकी गर्दन काट देते हैं और फिर लेट जाते हैं और जमीन पर अपने अगले पंजों को आराम देते हुए वो आहिस्ता आहिस्ता गोश्त खाने लगते हैं अपने सर के तेज झटके से शिकार की लाश को फाड़ देते हैं अक्सर मुस्तकबिल के लिए खुराक को बचाने के लिए पेंथल जानवरों की बाक़ियात को दरख्तों तक पहुंचाते हैं जहाँ जमीन पर रहने वाले जानवर उन तक नहीं पहुँच सकते हैं लेकिन वो कभी भी छोटे पीनथों को हलाक जानवर के महफूज गोश्त को खाने नहीं देते बल्कि उनके लिए ताज़ा शिकार करते हम फर्टिलाइजेशन के बाद मादा एक आराम दे और महफूज जगह तलाश करती है अक्सर औकात ये बिल गोरेज और गार होते हैं हम तकरीबन तीन माह तक जारी रहता है मादा आमतौर पर एक आ दो बच्चों को जन्म देती है और अक्सर तीन या चार छोटे बच्चे को जन्म देने के बाद दस दिन तक मादा अपनी औलाद को हरगिज नहीं छोड़ती और दूध पिलाती है तीन अथरों में जिनसी पुख्तगी दो साल की उम्र तक पहुँच कर आ जाती है एक साल की उम्र तक औलाद आमतौर पर अपनी माँ को छोड़ देती है और आजादाना तौर पर जिंदगी गुजारना शुरू कर देती है ब्लैक पैंथर की औसत उम्र दस से बारह साल लेकिन कैद में ये अनोखे जानवर ज्यादा लंबे अरसे तक जिंदा रहते हैं जिंदगी के 10 साल के बाद पेंथल गैर फाल हो जाते हैं आसान शिकार की तलाश करते हैं इस उम्र में उन्हें मजबूत तेज और सख्त जानवरों का शिकार करना बहुत मुश्किल हो जाता है